ये आदमी अपनी बाइक को पेट्रोल भरवा कर आने के लिए कहता है। तब ये बाइक अपने आप ही चलकर पेट्रोल पंप तक आ जाती है। तब बिना ड्राइवर के बाइक देख वर्कर सोच में पड़ जाता है। तभी गाड़ी की टंकी भी खुल जाती है। तब ये नजारा देख इसके होश उड़ जाते हैं और ये बिना कुछ सोचे समझे चुपचाप भूतिया बाइक में पेट्रोल भरने लगता है। फिर गाड़ी की टंकी फुल होने के बाद उसकी सीट में से पैसे निकल आते हैं। तब भूत की ईमानदारी देख लड़का खुश हो जाता है और गाड़ी वहां से चलकर अपने मालिक के पास आ जाती है। उसके बाद ये गाड़ी पर बैठकर यहाँ बाल कटवाने आ जाता है और गाड़ी को यही खड़ी कर देता है। तब सैलून का मालिक गाड़ी को हटाकर पार्किंग में लगाने को कहता है। तब ये बाइक खुद ही स्टार्ट हो जाती है और आकर स्टैंड में खड़ी हो जाती है। फिर ये नजारा देख ये दोनों दंग रह जाते हैं और लड़के से बाइक के बारे में पूछने लगते हैं। तब ये इन्हें बताता है कि मैं एक जादूगर हूँ और मैंने 20 साल कड़ी तपस्या करके अपने जादू से ये ऑटोमेटिक चलने वाली बाइक बनाई है। फिर ये दोनों इस बाइक को चुराने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन बाइक है कि चलती ही नहीं। फिर जो हुआ उसे देखने से पहले इस प्यारी फोटो को लाइक करके अल्लाह लिखे। तभी लड़का इन चोरों को देख लेता है और इन्हें पकड़कर जम के कूटता है।